राजू हमेशा लेट होता था। स्कूल लेट, ट्यूशन लेट और मम्मी से डांट फ्री। एक दिन उसे एक अजीब सा बटन वाली घड़ी मिली। घड़ी पर लिखा था टाइम बैक। राजू ने बटन दबाया और जू 5 मिनट पीछे पहुंच गया। अब राजू लेट होता, बटन दबाता और हीरो बन जाता। पर एक दिन उसने बटन ज्यादा ही यूज कर लिया। एग्जाम के दिन बटन दबाया पर घड़ी हैंग हो गई। टाइम वापस नहीं गया। राजू पैनिक में बोला, काश मैंने टाइम की वैल्यू समझी होती। तभी स्क्रीन फ्रीज होती है और वॉइस आती है, रियल लाइफ में टाइम का कोई रिमोट नहीं होता। राजू सुधर गया।